और मैं दावत दूंगा हमारे यंग जर्नलिस्ट ऑफ द कॉग्नेट डॉट कॉम ब्रदर शेख जाकिर हुसैन टू कम एंड टॉक ऑन एक्चुअली व्हाट्स हैपनिंग विद दिस स्लोगन. अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. So the topic given to me is Beti Bachao, Beti Padhao. Is it a mere slogan or is there any reality to what's behind this? When the Modi regime came into power in 2014, Modi and the government came with a lot of promises. One of the promises that he made was security to women and empowerment for women. But when you look at the reality on the ground, it's a stark difference from what was promised by the regime. Its flagship program, the Beti Bachao, Beti Padhao, which is basically a national campaign to save the girl child in the country, it's nothing more than a marketing and advertisement campaign to basically create illusions in the people's mind, in the voters' mind. According to the government data itself, it reports that from the crimes against women, it rose by 83% between the year 2007 to 2016. That was the prime time when the Modi regime came into power. And in India today, there are 4 cases of rape that is reported every hour, which is quite startling. I mean, 4 rapes that's happening every hour despite laws being in place, despite, protection for being in place. But on the ground, nothing has been implemented so far. One of the most anti-women campaign the BJP government and its coterie of Hindutva Brigade is pursuing for quite a long time is the Lao Jihad campaign or the Lao Jihad propaganda. The agenda is not only to demonize the Muslim community, it's also to strip away the rights of women to marry out of their own choice. So women cannot marry out of their own choice. This is one of the biggest agenda. And one such incident that recently occurred was in Kerala. And that was the case of Sister Hadia, the 24-year-old girl. Hadia, her previous name was Akhila Ashokan. She converted to Islam out of her own will. Her parents were happy with that. I mean, they were absolutely fine, although they didn't practice Islam themselves. But when she got married to a Muslim man, who she found on a matrimonial website, the father put a case against the Muslim man, telling that he belongs to a radical terrorist fundamental organization, and that he lured his daughter and brainwashed her to accept Islam. And he also accused this man and the organization that he belonged to, telling that the next thing that they'll do is take Hadia to ISIS or Syria and make her into a terrorist like the man itself. So the case went to the High Court. The entire Hindutva Brigade rallied behind Hadia's father. And the High Court, in the most unprecedented of event, they annulled the marriage of Hadia. This has never happened. Hadia liked the husband. I mean, they were married. It was out of their own consent. But despite that, the Kerala High Court annulled the marriage. The next, the husband and the wife obviously took the case to the Supreme Court. And Supreme Court, after many months of struggle, they finally restored the marriage. And then they called upon the High Court, telling that they had no rights to annul a marriage which has happened through the consent of the woman. The other heart-wrenching case, which was also referred by Faisal Bhai at the introduction, was the case the dual rape cases that happened in Kathua and Unnao. In Kathua, which is in Jammu and Kashmir, 8-year-old Asifa Banu, she was abducted, she was raped for a couple of days, and then brutally murdered by a couple of men. The men all happened to be BJP workers, and the rape happened in a temple and later on in multiple places. The suspects later on, after much of investigation, they confessed that the reason they had raped and later on murdered the girl child was because they wanted to drive away the Muslim community which was living in that particular place. They didn't want any Muslims to be living at that place. Now, what did the BJP do? The BJP, which is now talking about triple talaq being discriminatory against women, the BJP, which is telling that, it's a barbaric law. What did BJP do? They, instead of condemning the event, they rallied against behind these rapists. They carried out rallies. They even went in front of the High Court and stopped the proceedings against these rapists. So this is how they did. And in another case is Unnao, which basically is in Uttar Pradesh. A 17-year-old girl was raped by a BJP MLA called by the name of Kuldeep Singh Sengrar.
when the family, which is basically a Dalit family, they went to the police station to file a complaint against this person. Instead of filing the complaint, the police humiliated the family. They beat up the father and then throwed them out of the police station. So in humiliation, without for fighting for justice, the family then went in front of Yogi Adityanath's house, and the father immolated himself. A couple of days later, he passed away. And because of the media outrage that that was created because of the incident, Yogi Adityanath obviously promised that he will do some justice to the women, but nothing of that sort was actually done. In fact, it took a couple of weeks for the BJP to actually take any action against this person, the MLA, and he was later on forced to resign from his post. Again, what did the BJP do, or what did the government at the center do? Nothing, absolutely nothing. In fact, the Prime Minister, who talks about saving Muslim women, who talks about rights for Muslim women, he only sent two tweets in response. The tweets say that we will give justice to the women. Neither did he mention the name of the culprits who were involved in it, neither did he mention the organizations that supported it, absolutely nothing. All he did was send two tweets. And I mean, that's what the status of women in this country is reduced to. You know, if something happens, the Prime Minister will send two tweets, or maybe even less than that if there is no outrage against us. See, India, to be really honest and frank, it has never been an ideal place for women. Right, at its very core, at its very foundation, or the cultural practices here, or the traditions here, at its core is anti-women. But the 4 years of this BJP government in power has shown the most bitterest form of discrimination against women, infused with the fascist ideology that the government practices, and the violence that it has always been known for. Right. And the slogan that we talk about, the Beti Bachao, Beti Padao, BJP and its coterie and the entire Hindutva brigade has nothing to do with either women or women's rights, nor does it have anything to do with education. If you look at the educational scenario in India, the government has basically made a mockery of history. It has changed the syllabus. It has infused its fascist Sangh Parivar wala ideology into education, to basically brainwash young kids to hate Muslim community and other minorities in India. So it has nothing to do with Beti, it has nothing to do with education as well. And this regime, knows only one thing, basically believes in the violence against women. And it can be found, I mean, the best place to find this ideology is in the book of V.D. Savarkar, who they call Veer, but he's no Veer. I mean, if you actually look at the history, he actually begged the British to pardon him when he was arrested. So if you go and read his book, The Six Glorious Epochs of Indian History, he justifies rape as a political tool. He says it's absolutely fine for Hindu men or any other men to go and rape Muslim women so that the entire Muslim community can be punished. In fact, he also criticized Shivaji. During the time of Shivaji, he had actually won a war against Muslims, and he had captured some women of Muslim community, right? And when he captured, he sent back the Muslim women, telling that without harming them. So this Veer Savarkar, he actually criticizes Shivaji, telling that why did he actually send her, instead of he could have raped her. This is what he writes in The Six Glorious Epochs of Indian History, which is available online, which you can also read. So if you want to understand the mindset of the BJP, or mindset of the Hindutva Brigade, which doesn't mind tearing apart women's wombs during riots, which we saw during Gujarat riots, or which we saw in Muzaffarnagar riots, or which we keep seeing in every riot, basically, the violence against women, or the mindset which is absolutely fine in burning little children or old men, or the mindset which rapes pregnant women, which we saw in the case of Shah Banu, this is exactly what we need to be looking at. V.D. Savarkar's book, this is the mindset, and this is the culture, this is the ideology which has given birth to the BJP and the other parties of the Sangh Parivar. So this is what we need to be looking at. So the entire facade of Beti Padhao, Beti Bachao, like I mentioned, it's nothing more than a marketing and an advertisement gimmick, which has basically given a lot of popularity in spreading propaganda and for the BJP government itself, but at the ground level, it's nothing more than a political gimmick. So I rest my case with that. Thank you so much for coming down, and thank you so much. Thank you, Brother Zakir. The next speaker is from the organization which was monumental in
the Hadia case which Zakir Bhai mentioned, and Alhamdulillah, we have the Karnataka State President, Brother Shakif, Engineer Shakif with us, and inshallah he will speak on the topic. Assalamu alaikum. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Salatu wassalam ala Rasulullah. Sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. ये बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ ये एक इलेक्शन का एक स्टेटमेंट 2014 इलेक्शन में शुरू हुआ है। ये कहाँ से शुरू हुआ? निर्भया का जो कांड हुआ, निर्भया का जो बलात्कार हुआ, निर्भया का बलात्कार होके दो दिन हो गए थे, कहाँ भी कुछ हुआ नहीं था। अलबत्ता अपर कास्ट हिंदू की बेटी है, फिर भी कुछ हुआ नहीं, अखबारों में थोड़ा कोना इधर आया था। पार्लियामेंट में एक इमोशनल स्पीच हुआ इसको लेकर, सुषमा स्वराज का एक इमोशनल स्पीच हुआ और दो तीन ख्वातिनों का इमोशनल स्पीच हुआ, आई थिंक विंटर सेशन ऑफ द पार्लियामेंट होने के बाद यह मामला थोड़ा गर्म हो गया, तो पूरे हिंदुस्तान के मीडिया में आया ये मामला कि ऐसा एक रात में एक औरत बच्ची के साथ मामला हुआ, उसके बाद उसके पेट में जो है चाकुओं को डालकर उसका पूरा उसको ये किया गया। ये सब जो आने के बाद संघ परिवार आरएसएस बीजेपी को एक एजेंडा मिल गया, पूरा देश गर्म हो गया है, इसमें भी एक 2-3% वोट हम लोग ले सकते हैं। तो उसी वक्त जो है आम आदमी पार्टी का जो है एवोल्यूशन सब होकर था, पूरे हिंदुस्तान में एक सिविल सोसाइटी जागकर थी, सिविल सोसाइटी यानी पब्लिक जागकर थी। तो करप्शन के मामले में ये सब चलता वक्त ये भी मामला चल रहा था, तो कांग्रेस के वक्त पर जो है कोई हिफाजत नहीं है, औरतों तो कोई हिफाजत नहीं है, तो इनको मैं हिफाजत दे दूंगा, तो ऐसा सब एक ड्रामा करके नरेंद्र दामोदर दास मोदी जो है एक 3-4% वोट लेने के लिए गिमिक किए, सो ये बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, इसमें कोई दिल से कोई लेना देना ही नहीं है इनका। तो उसके बाद हम इनकी हकीकत में जाना है, ये कौन लोग है, ये सब ये मामले जो हिंदुस्तान में होते हैं, ये सब मामलों के पीछे कौन है, इनकी हकीकत क्या है। जाकिर जो है तो तीन बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लाए थे, अंग्रेजी में बोले, कितना पब्लिक को समझ में आया वो भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एलिक्वेंट इंग्लिश था, थोड़ा मोटी उर्दू में लाएंगे तो बहुत समझ में आ सकता है। आरएसएस की जो सोच की बुनियाद है, ये बुनियाद में वो जो है हमारा देश के साथ जंग में है, आरएसएस देश के साथ जंग कर ले को आरएसएस, जंग करके किसी भी कीमत पर देश को इन्हों कब्जा करना चाह रही, किसी भी कीमत पर, उसके लिए किसको भी मारना है मारेंगे, किसको भी जो भी करना है वो करेंगे, करके ब्राह्मणों को जो है सत्ता में लाकर बिठाएंगे, ब्राह्मण राज को जो है देश में बिठाएंगे। तो उसके लिए वो औरतों को मारना है मारो, मुसलमानों को मारना है मारो, किसको भी मारना है मारो, डजंट मैटर, मगर पावर में आना है। तो इसे एस्टैब्लिश करने के लिए इनका सिद्धांत के किताबों को हम लोग पढ़ेंगे, सारवारकर की किताब, और आगे जाके जो आरएसएस के जो पांच बानियां है उसमें एक जो है मूंजे बोलकर, मूंजे की किताब में वो कहता है कि जंग का एक हथियार है कि मुसलमानों के खवातीनों को तुम बलात्कार करना है, तुम करना है बोल के ऑर्डर कर रहा है उन्हें, उसकी किताब में जो है यहां तक ये सोच है। सो तो यही सोच जो है आरएसएस बजरंग दल बीजेपी ये सब चीजों के अंदर रेडिएट हो रहा। सो तो हम लोग इसको सोचते वक्त पर ऐसा समझना है कि ये लोग जंग कर लेकर है हमारे साथ, जब जंग करते हैं जंग का हथियार है इनका ये। मैं आपको एक मिसाल देता हूं, गुजरात के जब फिसादात हुए, गुजरात के फिसादात में नरोदा पाटिया बोलकर एक इलाके में चंद मुस्लिम बहनों को एक गुड़ौन में डालकर बलात्कार किया गया। वो गुड़ौन में जाकर मुसलमान बहनों को लेकर हिफाजत की जगह है करके छोड़ने वाले हिंदू खवातीन थे। क्यों? क्यों उनके दिमाग में वो पॉइजन है कि उनके दिमाग में डालकर है कि इनके साथ ऐसा ही करना है, आग भड़क लेकर है, हिफाजत की जगह नहीं है, हिफाजत के लिए तरस लेकर है हमारे बहन। तो उस वक्त पर ये लोग इनको हिफाजत की जगह के लिए एक गुड़ौन में लेकर जा रहे हैं, वो गुड़ौन में इनको डालने के बाद वहां बजरंग दल वाले आकर उनको बलात्कार कर रहे, उनको बलात्कार करके उनको आग डाल के जलाए, लेट इट बी ऑन रिकॉर्ड, पॉपुलर फ्रंट वाला ये बोलता सोचे बात को, जलाने के बाद
ये किताब में लिखे हमें, ये पूरा आया गुजरात के डॉक्यूमेंट्री जो आया उसमें लाए हम लोग ये मामले को, उनका जो बदन का राख है वो राख को उठाकर गुजराती में लिखे उन्होंने, हिंदुस्तान के मुसलमान इस हादसे से तुम्हें सबक सीखो वरना यह कहां भी दोहराया जाएगा। कैन यू अंडरस्टैंड द मैग्नीट्यूड एंड द फ्रीक्वेंसी ऑफ दिस इश्यू? मामला ये है। इसके साथ और एक मामला आपके सामने लाना चाहता हूं मैं। ओडिशा में मैं समझता हूं 1998 का मामला यह, ईसाई नन्नों को लेकर जाके बलात्कार करे, क्रिश्चियन नन्स बलात्कार करने के बाद रोमन कैथोलिक सिस्टर्स थे उन्होंने, पूरा हिंदुस्तान में हंगामा हो गया, क्रिश्चियन मिशनरीज पूरे गलियों में उतरे, उनको अरेस्ट करो, उनको कैद करो, उनको लेकर उनको जाके सजा दिलाओ बोलकर पूरे हिंदुस्तान में हंगामा हुआ। तो बीजेपी का एक टॉप लीडर आकर क्या मालूम बोला उन्हें, जो बजरंग दल के लोग ये काम किए इधु वंद हिंदू देश है भक्त चयल, क्या बोला उन्हें, हिंदू देश का भक्ति में भक्त में करे सो इन्होंने काम, इसे कैसा तुम्हें क्राइम करके बोल सकते हैं करके पूछा उन्हें। और उससे आगे जाकर ये पूरे मामले का जो हीरो था उन्हें जेल में है, उसको बीजेपी में टिकट दिए, उसको बीजेपी में टिकट दिए, एमएलए को कंटेस्ट किया उन्हें। तो मामला क्या है, क्रिश्चियन हो मुसलमान हो इट डजंट मैटर, ये बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ ये सब हम किसके पास उम्मीद करना है, सी उम्मीद किसके पास करती वो बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। दुश्मन के पास जाकर बेड़िया के पास जाकर हमें पूछती क्या हमें हिफाजत दियो हमारा बोल के, शेर को जाकर हमें बोलती है वेजिटेरियन बन जा तू बोलकर, ये हो ही नहीं सकता, उसके नेचर मैच नहीं है वो। हमें इस बात को समझ कर हमारे फ्यूचर को हम लोग आगे बढ़ाना बहुत जरूरी है। और हिस्ट्री में हम लोग देखेंगे बहुत सारे मामले हम लोगों को मिलेगा, ये सब हिंदुत्व जो ये सोच हमारे देश में आज सत्ता में है, हमारे देश का प्राइम मिनिस्टर तक एक ब्रह्मचारी एक आरएसएस का प्रचारक, ये सब सोच का जो तुम्हें बुनियाद तुम निकालेंगे ये कौन है ये लोग, ये लोग हजारों साल दलितों के ऊपर जुल्म और सितम करके उनको जो है कोत्तड़ी में उनको गुलाम बनाकर उनको इंसान को जीने का एक बुनियादी हक भी नहीं दिए सो लोगाइन वहां। एक दलित जो है अंबेडकर एक पब्लिक स्पीच में पूछता है मेरे घर की बिल्ली आकर मेरे घर का कुत्ता आकर वो बावड़ी में पानी पी सकता, मैं आके नहीं पी सकता क्या, मैं उससे गिर गया क्या, मैं उससे बदतरीन हूं क्या। डॉक्टर अंबेडकर हु इज द मास्टर एंड हु इज द चीफ ऑफ द चेयर चीफ ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया ड्राफ्टिंग कमिटी का चीफ, उन्हें उसका सवाल है मैं उससे गिर गया क्या। वैसे लोग आज हिंदुस्तान के सत्ते में आकर बैठे हैं सिरों, उसका लीडर उसका प्रचारक उसका एक स्वयंसेवक नरेंद्र दामोदर दास मोदी हमारा जो प्राइम मिनिस्टर है, तो उनके पास हमें क्या उम्मीद रख सकते हैं, उनके पास कोई उम्मीद नहीं रख सकते हमें। और यहां तक तुम्हें सती शौहर मर गया तो वो जो आग में जो शौहर को जलाते हैं उसी आग में उसकी बीवी को डालकर जलाना का सिद्धांत रखने वाला हिंदुत्व सोचिए, और यहां तक शौहर मर गया तो बीवी को जीने का हक नहीं है ये सोच रखने वाले लोग ये लोग, और यहां तक देवदासी बोलकर जो इनका सिस्टम है ये देवदासी सिस्टम में उस जमाने में तुम निकाल कर देखेंगे जो मंदिरों में ब्राह्मिन्स को खुश करने के लिए दलित औरतों को लाकर उधर रखते थे, बालिग औरतों को लाकर रखते थे, ये जो सिस्टम है ये सब इंडिया में था सिस्टम ये। जैसा जैसा मॉडर्न एवोल्यूशन हुआ देश जो है आगे बढ़ा, बढ़ते बढ़ते जो है अलग अलग सोच इधर आया, इस्लाम इधर आया क्रिश्चियनिटी इधर आया, आने के बाद जो है बहुत सारा चीज बदला से इस देश में। नहीं तो इस देश में सती था, सती का कानून क्या था, मर्द के बाद औरत को जीने का हुकूक कुछ नहीं। आज ये हिंदुत्व ब्राह्मीण संगठनों के लेडीज आकर पार्लियामेंट में इस्लाम के बारे में बात करते हैं, इनका मर्द मर गया तो इनको लेके जाके जलाना सो इनकी सोच के मुताबिक, इन्हों आकर जो बोल लेकर ही कि हमें ऐसा है जो दलित जो जो जो, जो खवातीन जाकर बीजेपी में जुड़कर काम कर लेकर ही उन लोगों को समझ में आना है, देवदासी सिस्टम उनके ऊपर लागू हो गया तो उन्हें क्या बनकर जीना पड़ेगा। ये सब डालने वाले लोग वही ब्राह्मणवाद सोच के लोग सितपवन ब्राह्मिन्स मिलकर आरएसएस को बनाए, वही सोच जो है हिंदुस्तान पे हुकूमत कर लेकर है आज, और इनके पास हमें बड़ी उम्मीद रख लेकर आगे नहीं बढ़ सकते, ये हमें समझकर आगे जाना है। और हमारे जाकिर बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट लाए थे, हमारा जो इसका एक जो आसिफा का जो मामला आया, आसिफा के मामले में और दो इंपॉर्टेंट चीज आपके आगे रखना चाहता हूं मैं। 7-8 दिन मासूम बच्चे को डालकर उतना जुल्म करे सो इंसान सोच ही नहीं सकता।
वो मुसलमान का बच्चा है, हिंदू का बच्चा है, कौन देखता है? एक नीचे एक बच्चा गिर गया तो पहला हमारा दिल लट करके गिर जाता है, हमें गिर जाती, जाके उसे उठाती, हमें उसकी मदद करती, हमें इंसान के अंदर आने का बेसिक उसके बिल्ट में चल्ला डालकर बनाया है ऐसा। जब हिंदुत्व सोच, जब फासिस्ट सोच, यहूदियों की सोच इंसान के अंदर आ जाती है, तब उन्हें जो है उन्हें इंसान से जो है जानवर बन के बदल जाता है। शायद जानवर भी शर्म करेंगे जो आसिफा के साथ मामला हुआ। इस मामले में इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, जब दुनिया को मालूम हुआ इन बजरंग दल बीजेपी वाले हैं, तो फौरन बीजेपी उनको मदद में चले जाती, क्योंकि सिद्धांत का सोच है कि उन्होंने जो करे हिंदू देश का भक्ति का काम करे बोलकर बीजेपी मदद में गई। मगर वहां का कांग्रेस MLA क्या किया? कांग्रेस MLA उन्हें बैठकर देख लेकर था इनके साथ कौन जा रही बोलकर, उस पूरे वहां के हिंदू जो है उनको सपोर्ट करती बोल के मालूम हुआ तो कांग्रेस MLA चोरी से जाकर क्या बोला, केस मैं लड़ तू बोलकर, केस मैं लड़ता हूं, ये कांग्रेस का भी काम। तो हमें हमारा हाथ खोल के हमारी हिफाजत करो बोलकर जिसके सामने बैठे ही उन्हों भी क्या भी हमारी हिफाजत करने वाले नहीं है, उन्हों किधर वोट आने वाला है उधर जाकर उन्हों डोल डालने वाले लोग हैं। हमारी मजबूरी है कि हमें कोई मजबूत प्लेटफॉर्म नहीं बनाए, हमें इनके फीचर रोल लेकर है, सो हमारे सामने एक मजबूत ताकत है जो हमारी हिफाजत कर सकता तो यकीनन हमें इनके पीछे जाने वाले ही है, ये लोग भी जाने वाले नहीं है, ये बात ये लोग भी समझते हैं। तो भाइयों ये बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, ये बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ का सब्जेक्ट जो है एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है। ये लंबी जंग लड़ते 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 एक अमन का एक मकाम में हमारे देश को हम लेकर जाना है, उसके लिए लंबा एक प्रोग्राम है। उस प्रोग्राम में MJPR का एक प्रोग्राम भी एक छोटा एक एटम है, एक छोटा एक रोल ये भी प्रोग्राम निभाता है, एक बहुत बड़ा प्रोग्राम है। मैं इस प्रोग्राम को आने के पहले पॉपुलर फ्रंट के ऑफिस में एक फैसला करके आया सो अभी मई इलेक्शन का एक डिस्कशन था, उसके दरमियान में एक लिटिगेशन, वो क्या है, हासन में एक मुस्लिम लड़की जाकर गारमेंट फैक्ट्री में काम कर लेकर थी, वो गारमेंट फैक्ट्री में काम करते करते वहाँ उसका जो सुपरवाइजर था उन्हें उसे इस्तेमाल कर लिया, वो बच्ची को वो इस्तेमाल करते करते वो बच्ची जो है हामिला हो गई। अब जो है वो बच्ची के फैमिली वाले उसे इस्लाम में आ जाओ करके बोले, उन्हें नहीं आता करके बोले, उसके बाद जाकर वो बच्ची का जो अब औलाद है वो मंगलोर में वो बच्चे को डिलीवर हुआ। अब किसका बच्चा है वो? ये सब टेक्निकल सब्जेक्ट, बहुत सीरियस सब्जेक्ट है ये सब्जेक्ट के लिए जो है बहुत हमारा इकोनॉमिकल एम्पावरमेंट होना है, हमें खुद मुख्तार कौम बनना है, तब जाकर उन्हें जो ऐसे मामले में नहीं जाएगी। और वो औरत बच्ची को दीन बोलना चाहिए, 16 साल की बच्ची है उन्हें गारमेंट फैक्ट्री में काम करने वाली, गुर्बत का कौन की गलत फायदा ले लिया। अब उसको जो है एक दत्त लेने वाला हमारे चेक साथी को बोलकर तू वो बच्चे को ले ले बोलकर उसे एक अडेप्ट करके उसका पेपर वर्क करके आए, उसे जो है अभी उन्हें मंगलोर को निकल के जाना है। एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, ये सब्जेक्ट को जो है करते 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 जो है हम जाएंगे एक लंबा रास्ता हमें लेकर जाएंगे तो इंशाल्लाह हमें एक अमन के मंजिल तक हम जाकर पहुंच सकते हैं। तो ये लड़ाई में एक छोटा एक मिसाल आपको बोलकर मेरी बात को मैं ख़त्म करता हूँ। हर मस्जिद के हर सब्जेक्ट में ये सब बयानात होना है। ये जो प्लेटफॉर्म है हमें जिसका इस्तेमाल कर रही है ये बहुत छोटा प्लेटफॉर्म है, इसका रीच भी बहुत छोटा है। जो मस्जिद का मेंबर है वो बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म हो, उसका सही इस्तेमाल हो गया उन्हें जो है रेवोल्यूशन कर सकता। मैं एक मिसाल बोलता हूँ आपको, इलेक्शन सिस्टम में एक चेंजेस को लाकर इलेक्शन सिस्टम को मजबूत बनाने वाला एक लीडर TN Sessions। TN Sessions तबुच जो है इंडिया में इलेक्शन कमीशन भी है बोलकर दुनिया को मालूम हुआ सो, इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया बोलकर है बोलकर दुनिया को मालूम हुआ सो TN Sessions के वजह से। एक पावरफुल कमिश्नर आया उन्हें, आर्मी के बाद पावरफुल एक कमीशन है बोलो तो इलेक्शन कमीशन बोल के इंडिया को मालूम हुआ सो TN Sessions के वक्त पर। वो TN Sessions क्या कर रहा, इलेक्शन सिस्टम में बहुत सारा चेंजेस को लाया। उस वक्त पर मुसलमानों में बहुत सारे उलेमा बहुत सारे लीडर्स जाकर TN Sessions को मिले, मिलकर उसे बोले कि हमारी कौम जो है पढ़कर लिखकर वैसी क्वालिफाइड बड़ी कौम नहीं है, तो पूरे ये जो चेंजेस ला रहा है हमारी कौम इसे समझ नहीं सकती, हमें बहुत लाचार लोग हमें, तो एक काम करना इसे एक 6 महीने का टाइम दिया तो हमारी कौम के ऊपर हमें जाके लागू कर सकते हैं। तो उसे बदले में उन्हें क्या मालूम क्या बोलिया, मैं तुम्हारे बारे में सोचा च नहीं करके बोलिया उन्हें। क्यों पूछे तो उन्हें बोलिया यूर रिलीजन इज ए रिलीजन ऑफ कांग्रीगेशन, तुम्हें जमात में है सो कौम तुम्हें, ये जुमा को तुम्हें सही इस्तेमाल करो 50% लोगों को जाकर रिच हो जाएगा। यानी 50% मर्द जो है मस्जिद को आता बोलकर उन्हें हिसाब लेकर बोल रहा है सुने, एक जुमे को तुम्हें इस्तेमाल करो 50% तुम्हें रीच कर सकते हैं, उसके माध्यम से तुम्हें मैसेज दियो तुम्हें क्या देना बोल को मैं बोलता हूं, मगर चेंजेस नहीं कर सकता मैं, समझे क्या? TN Sessions का जवाब क्या था,
तुम्हें मस्जिद का इस्तेमाल करो, तुम्हें उस प्लेटफॉर्म का सही इस्तेमाल करो, तुम्हें जुमे के मेंबर का तुम्हें सही इस्तेमाल करो। इंडिया में क्या बदलाव आया तुम्हें क्या भी फर्क पड़ता नहीं तुम्हारे लोगों को, मजे जो है दूसरे कौमों का फिक्र है, उन तक के मैसेज को मैं पहुंचाना सो कैसा बोलकर। तो यानी बहुत पावरफुल प्लेटफॉर्म हमारे पास है, इस प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल जो हो जाएगा हमारे बेटियों का हिफाजत हमें कर सकते हैं, हमारे बेटियों को हम बेहतरीन पढ़ा सकते हैं, हमारा जो देश को हमें बदला सकते हैं, हमारा जो ये जो डौरी का जो मामला है, बड़े बड़े उलेमा से सब्जेक्ट के ऊपर बात करना है, ये कंटिन्यू सीरियस आना है। दहेज एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है हमारी कौम के अंदर, बेटी पैदा हो गई तो बच्चे से दहेज जमाने का एक फिक्र है, और वो बच्चे को जो मालूम होते रहता कि मेरे साथ एक इतना बड़ा मामला मेरे माँ बाप का होले को है, तो उन्हें जो है उसे कौन की एक हिंदू आके प्रपोज कर जाती उसके साथ जाने उन्हें तैयार हो जाती। उसके लिए दीन का भी एक बड़ा वजह है, ये टेक्निकल सब्जेक्ट्स भी एक बहुत बड़े बड़े वजह है, इसे सब हमें एड्रेस करना पड़ेगा। कम से कम कहाँ ना कहाँ शुरू होना है, समथिंग समवेयर इट हैड टू स्टार्ट। पॉपुलर फ्रंट वाले हम लोग सोच लेकर है एक बहुत बेहतरीन मस्जिद हमें बेंगलुरु में बनाना है बोलकर, एक बेहतरीन इमारत हम लोग खड़ाना है बोलकर, इंशाल्लाह उसकी शुरुआत हम लोग करेंगे, ठीक है। उससे एक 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 रोल सेट होना है, और बहुत सारे जगह में इसका रेडिएशन होना है कि बहुत सारे जुमा के बयानों में ये सब जो फिक्र के मामले में है, जो मैं बात कर लेकर उंगली लाना है कि टोपी पहनना है कि आठ रकात पढ़ना है कि ये सब्जेक्ट में हमें कयामत तक बात कर सकते हैं, करते रहेंगे, मगर ये सब सब्जेक्ट जो है बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है जिसे हमें एड्रेस करना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। करेंगे तो बहुत बड़ी दुनिया को हम हमारा मैसेज को इंशाल्लाह पहुंचा सकते हैं। और उसके साथ दूसरी लड़ाई भी एक बहुत बड़ी लड़ाई है जिसे हमें लड़ना है। एक मिसाल वो है कि मेरे कंक्लूशन में आता हूं मैं, फासीवादियों को, फासिस्ट आरएसएस को मिट्टे बातों से कुछ होने वाला नहीं है, उनको जो इलाज देना जिस इलाज से उनको दर्द होता और कानूनी देना हो, उसके अलावा कोई चारा नहीं है हमारे सामने। अब जो है दूसरे मीडिया एंकर जो आरएसएस वाले देखते उनको अक्ल आ गई, अब उंगली जिधर लगाए हम ना करंट शॉक मिलता बोलकर, तब उन्होंने क्या करती, डर के रहती। तो यही मामला मेरे बेटियों के मामला भी होना, यही मामला मेरे खवातीनों का मामला भी होना, उनको जाकर चिए तो ये कौम हम ना छोड़ती नहीं, उनको जाकर तकलीफ दिए तो ये कौम इनको छोड़ती नहीं। ये सब्जेक्ट जब तक हमें उनके दिलों में नहीं बिठाएंगे, आसिफा जैसे हजार मामले होते ज रहेंगे, और जो है हजार करेंगे, करने वालों को जो है आजादी मिलती रहेगी तो उन्होंने करते ज रहेंगे। हाल ही में झारखंड का एक केस बोलकर मेरी बात को खत्म कर देता हूं मैं, झारखंड में दो हुआ, तमीमुल अंसारी बोलकर एक मुसलमान को मारे, मारने के बाद 19 लोग हीरो बनकर आरएसएस वाले बाहर आए, हमें करे सो बोलकर, हमना भी होना था सो तुम्हें करो बोल के बाहर आना बोल के, उनके ऊपर हमें केस करे, केस करके एक साल कंटिन्यू लड़ाए। लड़ने के बाद जो तमीमुल अंसारी को मारे सो आरएसएस के लोग के ऊपर उम्र कैद का फैसला हो गया, जिंदगी भर जेल में रहना वहां पर, उम्र कैद हो गया उनका। हाँ, कैबिनेट बैठकर फैसला लेकर उनको बाहर छोड़ना बोले तो वो और बात है, मगर दैट विल आल्सो टेक सम 10 इयर्स, कम से कम 10 साल तो उन्हें जेल में रहना। अब उसके बीच में उन्होंने हाईकोर्ट को गए, हाईकोर्ट जो है उनको बेल दिया है, मगर हमें वहां छोड़ेंगे नहीं, हाईकोर्ट में नेक्स्ट डाल कर है हमें। जो तमीमुल अंसारी को मारे सो लोग जिंदगी भर सुकून से नहीं सोना, यही दिन इस पे हमें छोड़कर दूसरे कोई मामले में हमारा मसले का हल ढूंढे, जो सांप को जो है जिस लाठी से मारना उससे मारना वही 600 दिन, उससे छोड़कर हमें ये सांप को हमें लट्ठी से मारेंगे उसे कुरान फड़ के फूकेंगे बोले तो होने का किस्सा नहीं है, उसे उससे च मारना है, उससे उसे डील करना है, यही पॉपुलर फ्रंट का सोच है, ठीक है। हो गया वहां, उसके बाद क्या हुआ, हाईकोर्ट हुआ, हाईकोर्ट के बाद वो केस हाईकोर्ट में चल लेकर है। दूसरा एक मामला हुआ, दो मुसलमानों को मारे, मारने के बाद डर बिटाने के लिए, देखो ये सब इन्हों क्यों कर रही मालूम, ये कर रही इसलिए कि मुसलमानों को डर बिटाने के लिए, जो हमारी मोटी उर्दू में बिटा रहे हैं दम बिटा रही बोल के, उन्होंने हमारे दिलों में डर बिटाना चाह रही है, तुम्हारे औरतों को हम नहीं छोड़ेंगे, तुम्हारे बच्चों को हम लोग नहीं छोड़ेंगे, तुम ना जो है हमें ऐसा काम करेंगे जिसके वजह से तुम्हें लाचार होकर घुटने में आ जाएंगे, तुम्हें तुम्हारे इस्लाम को छोड़ना, तुम्हें कमजोर होकर हमारे सामने आके गिरना, हमें हिंदू राष्ट्र बनाने वाले हैं, इनका काम यही, इसके लिए चुनाव आगे बढ़ लेकर ही सो, इसके अलावा क्या भी नहीं है, कुछ अच्छे दिन आने वाले हैं, कोई अच्छे दिन आने वाले नहीं है, हमें अच्छे दिन हमें लाना है सो, ठीक है। दूसरे केस में जो मारे, मारने के बाद वो मजलूम अंसारी बोल के, नाम भी मजलूम उसका, मजलूम अंसारी और एक मुअज्जम बोल के एक मुसलमान, दो लोगों को मार के दोनों को भी एक झाड़ में लाके फांसी डाल के उनको लटकाए थे, देखो मुसलमानों गाय का तुम्हें बिजनेस करे तुम्हारे साथ ये छोने वाला है, फांसी डाले थे, वो केस उठाकर लड़े, उसकी बेवा बीवी को 1 साल सिक्योरिटी दिए, सिक्योरिटी देना कोई आसान नहीं है, उसे हर दिन कोर्ट को बुला लेकर जाना बोले तो कोई आसान खेल नहीं है, उसकी सिक्योरिटी देना पूरा करके जो लड़े, लड़ने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का मदद देखो,
وہ مارے سو لوگوں کو بھی عمر قید فیصلہ ہوا, عمر قید فیصلہ ہوا. تو یہ جو لڑائی ہمیں کنٹینیو لڑتے رہنا ہے, اس کے لیے ایک ہمت والی ایک ٹیم جو ہے آگے آ کر کیڈر نیٹورک میں کام کرنا ہے. کام کرے گی تو ہمیں جو ہے تبدیلی لا سکتی. ایک بہت بڑا کلیکٹیو سولیوشن ہے. جمعہ کا ممبر کا ایک رول ہے وہ ادھر ہونا ہے, قانون کا ایک رول ہے ادھر ہونا ہے, اکنامیکل امپاورمنٹ کا ایک مثال آپ کے آگے رکھا ہے, اکنامیکل امپاورمنٹ ہونا ہے, پولیٹیکل امپاورمنٹ ہونا ہے. یہ کانگریس والوں کے اوپر بھروسہ کر لے کر بیٹھے رہے ہمیں, کانگریس جو ہے ہم نا 60 پر 5 سال دودھ دینے والی گائیں بنا کے رکھے سو, ووٹ دینے والا ایک مشین بنا کے رکھے سو ہم نا. ادر دین دیٹ یو کانٹ ایکسپیکٹ اینی تھنگ فرام دیم. ایسے لوگ آئیں وہاں, یو نو کہاں ووٹ ملتا ادھر جائیں گے. ایتھکس اور آئیڈیالوجی کی بات رہتی. میں کل نہیں پرسوں سینٹرل مسلم کمیٹی جو کانگریس کا پروگرام تھا, پورے کانگریس کے ایم ایل ایز اور ایکس ایم پیز کے درمیان میں بولیا میں, نہرو کی ایک بات تم نے میں یاد دلانا چاہتا ہوں. رام لیلا میدان میں نہرو کا جو ایک اسپیچ میں پنڈت جواہر لال نہرو کا ایک اسٹیٹمنٹ تھا, اف اینی ون ٹارگیٹس اے مائنارٹی ان دا نیم آف ریلیجن آئی ول فائٹ ہم انٹل آئی ڈائی. میں اس کے ساتھ مرتے دم تک لڑوں گا بول کر پنڈت نہرو کا رام لیلا میدان کا جو سپیچ تھا, کیا کانگریس والے تم اس میں ڈٹ کے کھڑے ہیں کیا بول کر پوچھا میں ان کو. تو یہ ان کو پوچھنا ہے, ان کو لانا ہے. لائے تو جو ہے ہمیں ایک بہت بڑا ایک پریورتن کا امید رکھ سکتی. تو بھائیو ایک اچھا ٹاپک ہے یہ, مگر کس کے پاس کون سا چیز امید رکھنا ہے وہ سمجھ کر ہمیں جانا ہے ہندوستان میں, تب ایک عزت کی زندگی ہم لوگ اس دیش میں جی سکتے ہیں. تو جو موقع آپ لوگ بنا کر دیے آپ لوگ کو میں شکر کرتے ہوئے, اللہ کو شکر کرتے ہوئے میری بات کو ختم کرتا ہوں. الحمدللہ رب العالمین. جزاک اللہ خیرن شاکب بھائی, آپ نے بہت اہم باتیں بتائیں, اور امید کرتے ہیں کہ ہم لوگ ان باتوں پہ اس مسجد کے ممبر کو انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ یہ فکریں ممبر سے آئیں. اور یہ جو بات ایم پی جے آر میں جو جے ہے وہ خاص طور سے اس جسٹس والا جے ہے. وہ ایم پی جے آر بننے کا مقصد ہی یہ تھا کہ لیگل طور پہ ہر ایک ایسا ظلم جو ہو اس کے لیے کھڑنا اور اس کی فکر لینا. تو انشاءاللہ یہ الحمدللہ اسے کنٹینیو کریں گے, اور لوگ ہیں ساتھ میں, اور انشاءاللہ سب مل کے کریں گے. ہم آپ کے ساتھ ہیں, جب بھی آپ آواز دیں گے ہم حاضر ہوں گے. انشاءاللہ امت آپ کے ساتھ ہے, اور انشاءاللہ ممبروں سے بھی ریکویسٹ کریں گے کہ ایسی کوئی بات ہو تو ان کو کم سے کم یہ بتایا جائے کہ بھئی ایسا کوئی مسئلہ پیش آئے تو اس طرح سے ہم اس کو حل کر سکتے ہیں انشاءاللہ.